माशाल्लाह कितना प्यारा मौसम है, ज़बरदस्त इस वक्त। और मज़ीद हाइट पे चलेंगे और ये मौसम देखिए कितना प्यारा, बिल्कुल ठंडा ठंडा, ठंडी खुशबू है, ठंडी हल्की प्यारी सी हवा है, बहुत मज़ा आ रहा है इसमें। फुल हाइट पे बहुत खतरनाक चढ़ाई, इंतहाई खतरनाक चढ़ाई, गाड़ी में काफ़ी जोर लग रहा है। आगे मज़ीद जो है वो चढ़ाई है, ये पहाड़ों की चोटियों पर जा रहा है। डेंजरस हाइट है, बहुत डेंजरस चढ़ाई है। ऊपर पहाड़ की चोटी नजर आ रही है, बिल्कुल नज़दीक चले गए, पहाड़ की चोटियों के बिल्कुल नज़दीक चले गए। खतरनाक मोड़ है आगे, नहीं खतरनाक ऊपर से पहाड़ है, नीचे से सड़क है, प्यारी सी रोड है, और उसके बाद भाई खतरनाक थोड़ी सी लापरवाही भी यहाँ पे एक्सीडेंट करना बन सकती है। लेकिन यहाँ के ड्राइवर जो बड़े महान हैं, बड़े अच्छे ड्राइवर करते हैं, ट्रेन है सारे, इसके लिए लिमिटेड होगा। तो ये खतरनाक चढ़ाई, खतरनाक मोड़ा, खतरनाक चढ़ाई।